अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। पिछली बार हम लोग बनाए थे वाटर फीचर। अभी ये स्विमिंग पूल का वीडियो है। ये हमारा कंट्रोल पैनल, ये देखिए कितना चीज़ है इसमें। फिल्टर पम्प, सर्कुलेशन पम्प, बूस्टर पम्प। ये इधर से वायर आया है। इसके अंदर देखिए ये सब जितना इसमें प्राइस लगता है सारा सामान इसमें अंदर है। इसका टर्मिनेशन कुछ बाकी है, कुछ काम हो गया है इसका, ठीक है। अभी इसका मेन कनेक्शन भी करना बाकी है, जो मेन आएगा इसका मेन सप्लाई। ये स्विमिंग पूल का कंट्रोल पैनल है, ठीक है दोस्तों। इसका सारा ग्लैंड व्लैंड कर करके इसका टर्मिनेशन भी हो गया है, थोड़ा बहुत और बचा है, ये भी हो जाएगा, ठीक है। ये है यूवी कंट्रोल पैनल है इसका, यूवी का, जो पानी में जो कीड़ा उड़ा हो जाता है उसको मारने का काम आता है, ठीक है। ये इसमें 5 रॉड है इसके अंदर, जो कि पानी में कीड़ा होगा तो इसमें मरेगा। ये फिल्टर पंप है, ठीक है दोस्तों। इसमें 4 पंप है, 10-10 HP का मोटर है, ठीक है।